हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी नॉन स्टॉप में। दोस्तों, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे 4 दिसंबर के सभी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स। और इस वीडियो के लास्ट में मैं आपसे 2 क्वेश्चंस भी पूछूंगा जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना रहेगा। और आप इस वीडियो की पीडीएफ इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो पहला प्रश्न है, संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन कहाँ आयोजित कर रहा है? तो संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन आयोजित कर रहा है मैड्रिड में, स्पेन की राजधानी मैड्रिड में संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन आयोजित कर रहा है। बात हुई है संयुक्त राष्ट्र की, तो संयुक्त राष्ट्र की स्थापना हुई थी 24 अक्टूबर 1945 को। संयुक्त राष्ट्र का मुख्यालय है न्यूयॉर्क में और संयुक्त राष्ट्र के महासचिव हैं एंटोनियो गुटेरस। अगला प्रश्न, हाल ही में ग्लोबल माइग्रेशन फिल्म फेस्टिवल का आयोजन कहाँ किया गया? तो ग्लोबल माइग्रेशन फिल्म फेस्टिवल, इसका आयोजन किया गया है बांग्लादेश में। बांग्लादेश की राजधानी ढाका में ग्लोबल माइग्रेशन फिल्म फेस्टिवल का आयोजन किया गया है। बात हुई है बांग्लादेश की, तो बांग्लादेश की राजधानी है ढाका। बांग्लादेश की करेंसी है रुपया। बांग्लादेश के राष्ट्रपति हैं अब्दुल हामिद और बांग्लादेश की प्रधानमंत्री हैं शेख हसीना। अगला प्रश्न, नौसेना की पहली महिला पायलट कौन बन गई हैं? तो इसका आंसर ऑप्शन है शिवांगी। यह है शिवांगी और ये बिहार के मुजफ्फरपुर की रहने वाली हैं। तो नौसेना की पहली महिला पायलट बन गई हैं शिवांगी। बात हुई है नौसेना की, तो नौसेना दिवस 4 दिसंबर को मनाया जाता है और वर्तमान में नौसेना प्रमुख हैं एडमिरल करमबीर सिंह। अगला प्रश्न, मिशन इंद्रधनुष 2.0 के तहत कितनी बीमारियों को रोकने के लिए राष्ट्रव्यापी टीकाकरण अभियान 2 दिसंबर 2019 को शुरू किया गया? तो ये शुरू किया गया है 8 बीमारियों को रोकने के लिए। इस अभियान के तहत 2 वर्ष से कम उम्र के बच्चों और गर्भवती महिलाओं को 8 रोगों से बचाने के लिए उनका टीकाकरण किया जाएगा। और जिन 8 रोगों से बचाने के लिए टीकाकरण किया जाएगा वो 8 रोग कौन कौन से हैं? तो डिप्थीरिया, काली खांसी, टिटनेस, पोलियो, टीबी, खसरा, मेनिनजाइटिस और हेपेटाइटिस बी। इन 8 रोगों से बचाने के लिए टीकाकरण किया जाएगा। तो ये इंद्रधनुष 2.0 मिशन है। इसकी शुरुआत की गई है 2 दिसंबर 2019 को। कई बार एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि मिशन इंद्रधनुष किससे संबंधित है, तो आप ध्यान रखिए मिशन इंद्रधनुष ये टीकाकरण से संबंधित है। अगला प्रश्न, हाल ही में भोपाल गैस त्रासदी की कौन सी वर्षगांठ मनाई गई? तो भोपाल गैस त्रासदी की 35वीं वर्षगांठ अभी मनाई गई है। 3 दिसंबर को इसकी 35वीं वर्षगांठ मनाई गई। भोपाल गैस त्रासदी कब हुई थी? 1984 में हुई थी। 1984 में 3 दिसंबर की रात को भोपाल में यूनियन कार्बाइड प्लांट से मिथाइल आइसोसाइनाइड गैस के रिसाव के कारण बहुत से लोगों की जान चली गई थी। लगभग 15,000 से अधिक लोग मारे गए थे इस भोपाल गैस त्रासदी में। और बहुत सारे लोग अंधे भी हो गए थे और विकलांग भी हो गए थे। भोपाल गैस त्रासदी से कई प्रश्न एग्जाम में पूछे जाते हैं, जैसे कि पूछा जाता है कि कब हुई थी, तो मैंने आपको बताया 1984 में हुई थी। और अक्सर पूछ लिया जाता है कि इसमें कौन सी गैस का रिसाव हुआ था, तो आप ध्यान रखिए मिथाइल आइसोसाइनाइड गैस का इसमें रिसाव हुआ था। तो भोपाल गैस त्रासदी की 35वीं वर्षगांठ मनाई गई है 3 दिसंबर को। अगला प्रश्न, अंतर्राष्ट्रीय विकलांगता दिवस या फिर अंतर्राष्ट्रीय दिव्यांग दिवस भी बोलते हैं इसको, ये कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 3 दिसंबर को। दिव्यांग लोगों के अधिकारों और कल्याण को बढ़ावा देने और जागरूकता बढ़ाने के लिए हर साल 3 दिसंबर को मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय विकलांगता दिवस। और इस बार के अंतर्राष्ट्रीय विकलांगता दिवस की थीम है प्रोमोटिंग द पार्टिसिपेशन ऑफ पर्सन्स विथ डिसेबिलिटीज़ एंड देयर लीडरशिप टेकिंग एक्शन ऑन द 2030 डेवलपमेंट एजेंडा। ये इस बार की थीम है। एक बार मैं फिर से रिपीट कर देता हूँ,
promoting the participation of persons with disabilities and their leadership, taking action on the 2030 डेवलपमेंट एजेंडा। ये इस बार की थीम है। अगला प्रश्न, देश भर में चल रहे सरकार विरोधी प्रदर्शनों के कारण किस देश के प्रधानमंत्री आदिल अब्दुल महदी ने इस्तीफा दे दिया? तो आदिल अब्दुल महदी ये इराक के अभी तक प्रधानमंत्री थे, इन्होंने इस्तीफा दे दिया। ये थे आदिल अब्दुल महदी और इनका काफ़ी ज़्यादा विरोध हो रहा था, तो इसलिए इन्होंने इस्तीफा दे दिया। इराक के लोग ज़रूरी सेवाओं के ना मिलने से, नौकरियों के ना मिलने से और भ्रष्टाचार को लेकर अक्टूबर की शुरुआत से सरकार के विरुद्ध प्रदर्शन कर रहे थे और इस प्रदर्शन में काफ़ी ज़्यादा हिंसा भी हो रही है। इसमें लगभग 420 से अधिक लोग मारे जा चुके हैं। तो इस विरोध की वजह से इराक के प्रधानमंत्री आदिल अब्दुल महदी ने इस्तीफा दे दिया है। बात हुई इराक की, तो इराक की राजधानी है बगदाद, इराक की करेंसी है दिनार, इराक के राष्ट्रपति हैं बरम सलीह और इराक के प्रधानमंत्री थे आदिल अब्दुल महदी, इन्होंने इस्तीफा दे दिया। अगला अपने राष्ट्रीय प्रदूषण नियंत्रण दिवस यानी कि नेशनल पॉल्यूशन कंट्रोल डे कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 2 दिसंबर को। दोस्तों 2 दिसंबर को 3 महत्वपूर्ण दिवस मनाए जाते हैं। एक मैंने आपको कल बताया था, अंतर्राष्ट्रीय गुलामी उन्मूलन दिवस। अंतर्राष्ट्रीय गुलामी उन्मूलन दिवस 2 दिसंबर को मनाया जाता है। और कंप्यूटर लिटरेसी डे, वर्ल्ड कंप्यूटर लिटरेसी डे यानी कि अंतर्राष्ट्रीय कंप्यूटर साक्षरता दिवस, ये भी 2 दिसंबर को मनाया जाता है। और राष्ट्रीय प्रदूषण नियंत्रण दिवस, ये भी 2 दिसंबर को मनाया जाता है। तो ये 3 महत्वपूर्ण दिवस 2 दिसंबर को मनाए जाते हैं। अगला प्रश्न, राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल को किस विश्वविद्यालय के दीक्षांत समारोह में डॉक्टरेट की मानद उपाधि से सम्मानित किया गया? तो इन्हें सम्मानित किया गया है हेमवती नंदन बहुगुणा केंद्रीय विश्वविद्यालय में। हेमवती नंदन बहुगुणा केंद्रीय विश्वविद्यालय ये श्रीनगर में है। तो इस विश्वविद्यालय में अजीत डोभाल को डॉक्टरेट की मानद उपाधि से सम्मानित किया गया। अजीत डोभाल ये 5वें राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार हैं। अगला प्रश्न, अंडमान और निकोबार कमान के 14वें कमांडर इन चीफ के रूप में किससे नियुक्त किया गया? तो इसका आंसर ऑप्शन है PS राजेश्वर को। यह है PS राजेश्वर और इनका पूरा नाम है पोडली शंकर राजेश्वर। तो लेफ्टिनेंट जनरल पोडली शंकर राजेश्वर को अंडमान और निकोबार कमान के 14वें कमांडर इन चीफ के रूप में नियुक्त किया गया है। अगला अपने हॉर्नबिल फेस्टिवल महोत्सव के 20वें संस्करण की शुरुआत कहाँ हुई? तो हॉर्नबिल फेस्टिवल ये नागालैंड का एक बहुत ही फेमस फेस्टिवल होता है। तो हॉर्नबिल फेस्टिवल के 20वें संस्करण की शुरुआत नागालैंड में हुई है। बात हुई है नागालैंड की, तो नागालैंड की राजधानी है कोहिमा। नागालैंड के मुख्यमंत्री हैं नेफियो रियो। नागालैंड के राज्यपाल हैं RN रवि। नागालैंड की राजभाषा क्या है? तो इंग्लिश इसकी राजभाषा है। अगला प्रश्न, 2019 का शक्ति भट्ट फर्स्ट बुक प्राइज किसने जीता? तो 2019 का शक्ति भट्ट फर्स्ट बुक प्राइज मिला टोनी जोसेफ को। ये हैं टोनी जोसेफ और इन्होंने एक बुक लिखी है। बुक का नाम है अर्ली इंडियंस। बुक का नाम है अर्ली इंडियंस द स्टोरी ऑफ आवर एंसेस्टर्स एंड वेयर वी केम फ्रॉम। ये इन्होंने एक बुक लिखी है और उसी बुक के लिए इन्हें 2019 का शक्ति भट्ट फर्स्ट बुक प्राइज़ मिला है। बात करें अगर शक्ति भट्ट फर्स्ट बुक प्राइज़ की, तो इसकी स्थापना 2008 में हुई थी और इस पुरस्कार के तहत 2 लाख रुपए और एक ट्रॉफी दी जाती है। दोस्तों अब बात करते हैं कल के प्रश्नों की।
तो कल मैंने आपसे 2 प्रश्न पूछे थे। पहला प्रश्न था इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल ऑफ इंडिया गोवा में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार किसे मिला? तो इसका सही आंसर था उषा जाधव को। और दूसरा प्रश्न था सबसे तेज 7,000 टेस्ट रन बनाने वाले क्रिकेटर कौन बन गए हैं? तो इसका सही आंसर था स्टीव स्मिथ, जो कि ऑस्ट्रेलिया के क्रिकेटर हैं। और लगभग सभी लोगों ने इन दोनों प्रश्नों का सही आंसर दिया है। और आज आपके लिए पहला प्रश्न है, हाल ही में किस देश को G20 देशों का अध्यक्ष बनाया गया? और आज आपके लिए दूसरा प्रश्न है, अबू धाबी ग्रैंड प्रिक्स किसने जीती? तो इन दोनों प्रश्नों का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो आप इस वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिए। और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं करंट अफेयर्स के वीडियोस हर रोज़ सुबह 4 बजे अपलोड करता हूँ, तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बिल को ऑन रखिए, जिससे मैं जब भी वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो दोस्तों, मिलते हैं कल सुबह इसी टाइम पर। तब तक के लिए गुड बाय एंड टेक केयर।